दोस्तों आखिर रोनाल्डो की असली आवाज कैसी है? वैसे तो मैं रोनाल्डो की वीडियो बनाकर वॉइस ओवर करता हूँ, लेकिन दोस्तों रोनाल्डो की असली आवाज सुनने के लिए मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स ने कमेंट करके हाँ। पूछा था। तो दोस्तों ये देखिए, यहाँ पर रोनाल्डो का जिम में इंटरव्यू लिया गया था, जिसमें रोनाल्डो को पूछा गया था कि आपको किस तरह से दौड़ना ओ, पसंद है, जिम में बनाए गए ट्रेडमिल पे या खुले ग्राउंड में। तो आइए सुनते हैं इस बात पे खुला रोनाल्डो की ग्राउंड। आवाज। I don't like to, for example, to run in a treadmill. I don't like. I prefer to run in a pitch or in a treadmill. I don't.